हेलो फ्रेंड्स। अभी मैं शॉर्टवे सुन रहा हूँ। इसमें अभी शाम के 6:25 हुए हैं, जो हमारा इंडियन स्टैंडर्ड टाइम है। तो मैं आपको दिखा रहा हूँ अभी क्या आ रहा है शॉर्टवे पे। मैंने अभी 25 मीटर बैंड लगाया हुआ है। इसमें एक चैनल हिंदी में आ रहा है, आई थिंक ये है वॉइस वॉइस ऑफ ईरान है या तो हाँ शायद वॉइस ऑफ ईरान है। अरे देखना, घर में एक बार फिर वही किलकारी ठीक है जी, गूंजेगी। इसके साथ दादा ही दादा कह के मुझसे बीबीसी आ रहा खेला है। करेगा मेरा बच्चा। Yearning for her father's return with the children of other ANC members. If it passed. We from the youth. Area ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल है। of expectations also in political terms. ये ऑल इंडिया रेडियो का एक्सटर्नल सर्विस है। आगे यहाँ पे भी 13,700 कुछ पे एक हिंदी सर्विस आ रही है। ये देखिए कितनी साफ है। कर रहे हैं ये देखिए रहमान के वो हैं जो जमीन पर नरम चांद चलते हैं और जाहिल उनसे ये सऊदी रेडियो है। देते हैं कि तुमको सलाम, जो अपने रब के हुजूर सजदे और क़याम में रातें गुजारते हैं, जो दुआएं करते हैं कि ऐ हमारी परवरदिगार, जहन्नम के अज़ाब से हमको बचा ले। आगे 19 मीटर बैंड देखते हैं। वो तो नंबर 7 19 मीटर बैंड। यहाँ पे भी चैनल आ रहे होंगे इस टाइम। ये बीबीसी आ गया। देखिए कितना साफ आ रहा है। 15,310 पे। ANC as a new government didn't have any state protocols in place for what a state funeral would look like. The Reverend French Chicano who said, look, all over the world they have plans. ये है बियॉन्ड दी वर्ड, ऑस्ट्रेलिया का जो एक क्रिश्चियन चैनल है। यीशु मसीह के बारे में कुछ चलता रहता है, हिंदी में आती है ये। वे ही पास को छुटकारो दिलवाउण वाला, वे ही क्रूज पर मर गया ताकि आपनो छुटकारो मिल जाए। यहाँ पे अभी ख़त्म हुई है वॉइस ऑफ टर्की की उर्दू सर्विस। ये रेडियो रमानी आ रहा है। ये यूरोप का टारगेट इनका लोकेशन है, टारगेट एरिया यूरोप है, लेकिन हमारे साउथ एशिया जो इंडिया साउथ एशिया में है, यहाँ पे भी इसकी बहुत मतलब थोड़ी सी रिसेप्शन आ रही है, बहुत ही कम। अगर मौसम अच्छा हो तो कई बार बहुत क्लियर भी आता है, और बाकी दिन में 12 बजे आता है डेली 13 मीटर बैंड पे 21,470 पे। वहाँ पे बहुत क्लियर आता है रेडियो रमानिया। आगे देखते हैं 16 मीटर बैंड पे। इस पे भी कुछ नहीं आ रहा। आपने जीवन में पाप को छुटकारो, hopefully to a better place. कि उनकी चाल में अकल नहीं होती, तकब्बुर नहीं होता,
सूरह लुकमान में भी ऐसी ही बात कही गई है। Madiba. They had been in prison on Robben Island together with Walter Sisulu. I wish to address myself. एलईडीज़ ऑन है मेरे रूम की, इसलिए थोड़ा डिस्टरबेंस आ रही है और फ़ोन की वजह से भी आ रही है, फ़ोन ज़्यादा क्लोज है। बाकी मैं चंडीगढ़ में अपार्टमेंट में रहता हूँ, यहाँ पे तो बिजली की बहुत ज़्यादा डिस्टरबेंस है, बट फिर भी ये रेडियो बहुत अच्छा फ़िल्टर करता है नॉइज़ को। मुझे लगता है यहाँ पे अभी रेडियो चाइना भी आ रहा होगा, हिंदी सर्विस। नहीं, अभी शुरू नहीं हुई मुझे लगता। ये 13,800 पे भी एक हिंदी सर्विस आ रही है, पता नहीं कौन सी। नहीं, ये 25 मीटर बैंड पे ही है। क्रिसमस किस जन्म के ऊपर मनाया जाता है? क्रिसमस किसके जन्म जमीन पर तुम्हारी चाल अकड़ की और किरणों से सीना हो। वाकया ये है ये रेडियो रमानी है, अभी शाम को आते हैं। कार्यक्रम पोस्ट बॉक्स नंबर 4960 नई दिल्ली 110029। हम माने आज्ञा दो। परमेश्वर आपने Nelson Mandela's daughter, Dr. Makaziwe Mandela. ओके जी, यही बताना था। अभी जो भी अभी शॉर्टवेव पे आ रहा है उसको एंजॉय कीजिए। बाय बाय।